Today we are going to study the poem Wake Up, Wake Up by C. Fletcher. Wake up, wake up, wake up. It's a lovely day. Oh, please get up and come and play. The birds are singing in the trees and then you can hear them buzzing. B. Wake up, wake up. It's a lovely day. Oh, please get up and come and play. It's much too late to be in bed, so hurry up, you sleepy head. Wash and dress and come and out. Everyone is up and about, the cow, the horses, the ducks, and the sheep, the tiniest chicken. Cheep, cheep, cheep. Wake up. In this poem, Wake Up, the poet C. Fletcher is telling the children to wake up. जैसा कि इस पोएम का नाम है वेक अप यानी उठ जाओ, उठ जाओ, उठ जाओ, उठ जाओ. इट्स अ लवली डे, बहुत ही सुहाना दिन है. ओह प्लीज़ गेट अप, अब उठ भी जाओ ना. एंड कम एंड प्ले, आओ चलो खेले. द बर्ड्स आर सिंगिंग इन द ट्रीज, पक्षियाँ जो है वो पेड़ों पे बैठी गाना गा रही हैं. एंड यू कैन हियर द बजिंग बीज, और मधुमक्खी की आवाज़ भी सुनाई दे रहा है. वेक अप, उठ जाओ, उठ जाओ. इट्स अ लवली डे, बहुत ही सुहाना दिन है. ओह प्लीज़ गेट अप, अब उठ भी जाओ ना. एंड कम एंड प्ले, और चले खेले. इट्स मच टू लेट टू बी इन बेड, बहुत ही देर हो गया, इतनी देर तक नहीं सोना चाहिए. सो हरी अप यू स्लीपी हेड, तो अब जल्दी उठ जाओ, सोए तुम्हारा सर नींद से भारी हो रहा है. वॉश एंड ड्रेस, अब नहा लो और तैयार हो जाओ. एंड कम ऑन आउट, और चलो बाहर चले. एवरीवन इज़ अप एंड अबाउट, सभी उठ गए हैं और अपने अपने काम पे लग गए हैं. द काउ, द हॉर्सेस एंड द डक्स, गाय और घोड़े और बत्तख सभी जग गए. एंड द शीप, और भेड़ भी सारे जग गए हैं और सभी अपने अपने काम में लग गए हैं. द टाइनीएस्ट चिकन, और सबसे छोटा सा जीव, वो जो मुर्गी का बच्चा है, चूजा जो है, वो भी उठ गया है और वह बोल रहा है चीप चीप चीप. वेक अप, अब उठ भी जाओ. So this is a poem, children. Today we have seen in this poem how the poet is asking the child to get up. For today's homework, please learn the first paragraph, write it and learn the first paragraph.